नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर देवेश आर शर्मा पासोरियाज हेल्थ केयर अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि खांसी की जो प्रॉब्लम है, कफिंग की प्रॉब्लम है, उसे किस तरह से दूर किया जाए नेचुरली। आपको क्या करना है, अपने अंगूठे में की जो नीचे पोर्शन होता है इसको एक्यूप्रेशर करना है 5 से 10 मिनट के लिए दोनों हाथों में। तो दिन में 3 से 4 बार जब आप एक्यूप्रेशर करते हैं अपने अंगूठे के नीचे वाले पोर्शन में, और साथ ही साथ डाइट सजेशन में आपको क्या करना है, मीठी चीजें नहीं खानी है, स्वीट्स नहीं खाने हैं, और फ्राइड फूड, ऑयली चीजें नहीं खानी है। अगर आप एक्यूप्रेशर के साथ में अपने डाइट को भी कंट्रोल करते हैं तो आप देखेंगे कि नेचुरली आपकी जो खांसी की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे करके कंप्लीटली ठीक हो जाएगी। थैंक यू फ्रेंड्स।